ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وغادينا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر
والله يعلم ما تصنعون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. حمد و ثنا اللہ جل جلالہ واسطے، درود و سلام امام الہدا فخر انسانیت محسن اعداء حبیب کبریا میرے اور تواڈے پیر و مرشد رہبر و رہنما امام اعظم پیغمبر اعظم اور پوری کائنات دے قائد اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے، میرے پیارے پیارے بھائیوں، محترم ساتھیوں، بزرگوں، اور جتوں تک میری آواز ویڈیو آڈیو انٹرنیٹ دے ذریعے پوری دنیا تے پہنچ رہی ہے، میری عزتاں والی باپردہ باحیا میری روحانی ماؤ اور بہنوں، عزیز طلباء کرام و معززات طالبات، اللہ دی بارگاہ دے اندر پوری اخلاص دی ایک لے دے نال، بہت بڑی ہمدردی دے نال اور بہت بڑی لجاجت دے نال اندر درد رکھ دیا ہویا اور لجاجت اور گریہ زاری کر دیا ہویا عاجزی تے انکساری نال عرض کرنے ہاں کہ اللہ ساڈا اے دین دی تعلیم دینا اور تعلیم حاصل کرنا، قرآن و حدیث دا اے سبق یاد کرنا تے کروانا، تعلیم و تعلم دا، خطبہ جمعۃ المبارک دا اے پروگرام اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منصور فرما. اللہ اکبر. پیارے بھائیو، جس طرح کے میرے مستقل سامعین حضرات نو، سننے والے، اس سبق یاد کرنے والے، پڑھنے والے حضرات نو پتہ ہے اس بات دا علم ہے کہ میں کئی سارے خطبات تو طریقہ نماز سنت نبوی دے مطابق سلو کما رائی تو مونی و سلی بخاری دی اس حدیث دی وضاحت کردا چلے آ رہا ہاں. میرے اللہ دی توفیق نال گزشتہ جمعے تک 8 خطبات مکمل ہوئے اور 9واں خطبہ ہے کہ بندہ جدو اللہ اکبر کہہ کے ہینڈز اپ کر کے اپنے گناہاں دیاں معافیاں منگنیاں شروع کردا ہے، اللہ دیاں حمداں تے ثناواں تے تعریفاں بیان کردا ہے تے ہر رکعت اندر وہ فرض سمجھدا ہے کہ میں سورت فاتحہ ضرور پڑھنی ہے، کیوں جو سورت فاتحہ نو ہی نماز آکھیا گیا ہے. اے دے بعد پھر ایک ویری ہینڈز اپ کر کے ہاتھ کھڑے کر کے اللہ دے حضور گناواں تو اللہ میرے ہاتھ کھڑے، اللہ میرے چوری تو ہاتھ کھڑے،
जना तो हाथ खड़े अल्लाह सोनिया है जी मेरे हर बुराई तो गीबत और चुगली तो मैं हाथ खड़े करना, अकीदे की गंदगी तो अल्लाह तेरे नाल शिरक करने तो हाथ खड़े करना, हैंड जप हो के अल्लाह दे सामने हाथ उठा करके फिर कहंदा है रुकू नु जान लगे अल्लाह अकबर। बस इंज कहंदा है ना जिसे अल्लाह तू बहुत बड़ा है, अल्लाह मेरे गुनाह बेशक ज्यादा ने मगर तू मेरे गुनाहों नालों भी वड्डा है, अल्लाह तेरी रहमत दी वसत मेरे गुनाहों नालों ज्यादा जमीना से आसमाना दी जनाब फैलाई दे नालों ज्यादा और आसमाना से जमीना दी मोटाई नालों ज्यादा, अल्लाह तेरे अर्श नालों अल्लाह सोनिया तेरी सारी खुदाई नालों अल्लाह तेरी बादशाहत नालों सब तो ज्यादा तेरी रहमत वड्डी है। अल्लाह अल्लाह अकबर कह के इंसान रुकू अंदर चला जाता है, रुकू ते सजदे दी मैं दसिया सी पिछले जुमे दे अंदर ऐसी कैफियत है नमाज दी ओ हालत है, बस अल्लाह अगे डिग जान वाला बंदा रब दे सामने झुक जावे मुआफिया मंगदा रवे फिर खड़ा होके कामा करे उत्थे भी मुआफिया मंगे अल्लाह दी हमदा सनावा बयान करे और फिर गिर जाए अल्लाह दिया कदमा दे अंदर, अल्लाह कहंदा एहो जी हालत बंदे वेखिया ते बंदिया मैनू ते शर्म आंदी अगर मैं तेनू अजे भी मुआफ ना करा ते मैनू रब किन्ने कहना है इलाह किन्ने आखना अल्लाह बख्शण हार कौन कहेगा अगर इस हालत नू वेख के भी रब सोना अपने बंदे नू मुआफ ना करे। अल्लाह कहंदा है सब तो ज्यादा मेरे बंदे दी इस हालत नू वेख के शैतान नू अग लगदी है शैतान जलदा है, प्यारे नबी दी हदीस भी है जदों बंदा सजदे अंदर गिर जांदा है ना शैतान कहंदा है बस फिर पहाड़ा ते जाके दूर टीलियां ते जाके मट्टी सर च पांदा है चीखदा है चिल्लांदा है कि ए बंदा हुण इनू ते मुआफी मिल गई हुण मेरे हथों निकल गया। हजरत ऐशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा रजी अल्लाह तआला अन्हा अर्ज कर दिया ने प्यारे महबूब क्या शैतान तुहाडे नाल भी, आपने फरमाया हर जीरू नाल हर इंसान नाल हर जिन्नो बशर दे नाल एक हमजात पैदा हुंदा है उनु शैतान आख्या जांदा है, वो शैतान है। आपने फरमाया मेरा भी शैतान है लेकिन ऐसा मेरा शैतान कमजोर ही इतना हो चुके है क्यों जो शैतान दी खुराक ओदी डोज ओदे वास्ते खुराक दा कम देन वाले बंदे दे गुनाह हुंदे ने, नबी मासूम अनिल खता हुंदा है गुनाहों तो पाक जात हुंदी है। आपने फरमाया मेरे तो अल्लाह दी तौफीक नाल गुनाह सरजद नहीं हुंदा, गुनाह ओदी खुराक है ओते मरनू फिरदा है भुख नाल बिल्कुल डावा डोल डिगदा फिरदा मरदा फिरदा है, ओदा मेरे ते वाह नहीं चलदा एडा कमजोर हो चुका ओदा वास चलदा नबी ते नहीं चलदा उम्मती ते चल जांदा है। उम्मती नू चाहिदा है कि नबी आका जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह दा उम्मती होवे ते शैतान नू छित्तर मारे शैतान नू कंकरियां मारे अगर अल्लाह अल्लाह दे रसूल दे अहकाम नू मन्नण दे अंदर शैतान रुकावट बनदा है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के जनाब सुतकारे दिल दे उत्ते और शैतान दा तसल्लत दूर हो जांदा है। शैतान नू इंज दुनिया दे को एटम तेरे मुकाबला नहीं कर सकते, जितनी एटम नालो ज्यादा ताकत उनु तावुज यानी आउज बिल्लाही मिनश शैतानिर रजीम ए एटम वजदा एडा कोई दुनिया दा एटम पावर वाला नहीं, शैतान फिर नेड़े टिकदा ही नहीं। अपने ईमान नु मजबूत करके आउज बिल्लाही मिनश शैतानिर रजीम मर कैब जदो रुकू और सजूदू सजूद अल्लाह अकबर अल्लाह इसे वास्ते ते अल्लाह करीम ने फरमाया आओ याद आए इब्तदा अंदर दो तीन चार ऐसा मुख्तलिफ मुकामात तो रुकू और सुजूद के बारे अंदर पढ़िए और खतीब पाकिस्तान मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह शेखुल कुरान की याद ताजा हो जाए क्योंकि खतीब पाकिस्तान का अंदाज ओदे पढ़न का अंदाज मजमून बनाने का अंदाज ओदी गल करना वरना उन्हें जैसा कुरान से हर बंदा से न पढ़ सकता उन्हें जैसा ना को खिताब कर सकता है। अल्लाह अकबर अल्लाह खतीब पाकिस्तान शुरू शुरू के अंदर पांच सत ऐसा कुरान पाक की तिलावत कर सन उन्हों का खिताब आसमाना दिया बुलंदियां तक पहुंच जाता सी एडा बुलंदी तक पहुंच जाता सी सुभान अल्लाह के लोग आज सच कर उठते सन शेखुल कुरान और खतीबे पाकिस्तान दे अलकाब नाल दुनिया ने नवाजिया उन्हों की जिंदगी दे अंदर जिंदगी तो बाद भी कोई उन्हों का हम पल्ला है जी को उन्हों का हम नवा उन्हों की मिसल उन्हों जैसा खतीब पैदा ही नहीं हो सकया। अल्लाह अकबर जी भाई रुकू और सुजूद फरमाया अल्लाह करीम ने
हजरत ईसा अलैहि सलाम दी अम्मी मोहतरमा सैयदा मरियम सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा सलावातुल्लाह अलैहा व सलामुल्लाह अलैहा अलैहा सलाम अल्लाह करीम मुखातिब करके फरमा देने रब ने ऐलान फरमाए कि या मरियम कुनुती ली रब्बिक। मरियम झुक जा अपने रब वास्ते ले गब्बी की काव्य तले जेरे मुअन्नस वास्ते जेर आएगी और मुजक्कर वास्ते जबर आएगी लेकिन जदों स्टॉप करोगे रुकोगे ते फिर दुआन दुआ वास्ते इको तरह पढ़िया जाएगा ली गब्बिक काफ ते जज्म आ जाएगी स्टॉप आ जाएगा। अल्लाह फरमा दे मरियम कुनुती रब्बिक मरियम झुक जा अपने रब वास्ते झुक के करना की है वस्जूदी वरकई मरकी फरमाया सजदे अंदर झुक जा डिग पै सजदे दे अंदर झुकन दा अंदाज रुकू ही है ते सजदा भी है। आज मेरा नमाज दे बारे दे अंदर तरीका रुकू बयान होएगा रुकू दियां दुआवां होणगियां रुकू दी अहमियत और फजीलत सजदे दी बयान होएगी सजदे रुकू दियां दुआवां दुआवां तकरीबन मिलदियां जुलदियां नफली नमाजा दे अंदर प्यारे नबी दियां दुआवां एक सफे दे बराबर दो दो सफिया दियां तीन तीन सफिया दियां लंबियां दुआवां मनकूल ने जेड़ियां मेरे नबी पढ़िया करदे सन लेकिन फर्जी नमाज दे अंदर जो जो चीजां पढ़नियां ने और जेड़ियां दुआवां पढ़नियां ने अल्लाह फरमांदे ने मेरी बंदी मरियम उकनुती ली रब्बी की वस्जुदी वरकई। मरियम झुक जा सजदे दे अंदर डिग पे और रुकू कर सजदे कर दी रहे रुकू कर दी रहे किन्ना दे नाल मारा की रुकू करन वालिया दे नाल इथे कोलों ही मसले बढ़ाई जांदे ने कि औरत जमात नाल नमाज नहीं पढ़ सकदी। अल्लाह माफ फरमाए अल्लाह दा कुरान कहंदा है मरियम रुकू करिया कर रुकू करने वालिया दे नाल क्यों जी जमात हो रही होवे ना रल जाया करन औरतां नमाज पढ़ सकदियां ने जुमे दी भी जुमे तो अलावा नमाजा दे अंदर जिस तरह मस्जिद नबी दे अंदर मस्जिद हराम दे अंदर यानी औरतां वास्ते अलग जगह बनी दीगर भी मुत्तहिदा अरब अमारात दे अंदर सऊदी अरब दे अंदर मुख्तलि मुकामां ते मस्जिदां दे नाल औरतां वास्ते निसा यानी औरतां वास्ते मुसल्ला बिन निसा निसा औरतां वास्ते नमाज पढ़ने वाली जगह अलग बनाई हुंदी है ना इस वास्ते अल्लाह दे कुरान तो साबित होया औरत नमाज पढ़ सकती है जमात दे नाल बहुत बढ़िया फजीलतां दियां। अल्लाह फरमांदे ने मरियम झुकिया कर अल्लाह दे सामने डिग जाया कर वस्जूदी वरकाई मारा की मरियम रकू करने वालिया दे नाल रकू करिया कर। अल्लाह करीम ईमान वालिया नू हुक्म देंदे ने जिथे अल्लाह अपनिया बंदिया नू ईमान वालिया नू हुक्म दे रहे नाल ईमान वाले मर्दा नू भी हुक्म हो रहे है या अय्युहल्लज़ीना आमनू अक्सर आमनू दे अंदर औरतां ते मर्द दोनों मुराद हुंदे ने ईमान वाला मर्द होवे ईमान वाली औरत होवे। अल्लाह फरमांदे ने ए ईमान वाले हो أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم ايمان والو
सजदे रकू करया करो, सजदे करया करो। इत्थे तरतीब नमाज दी मलूज दी खातर रखी है। हो सकदा है हजरत ईसा अलैहि सलातो सलाम दी शरीयत दे अंदर उस जमाने दे अंदर पहले जनाब पहले इसे तरीके सजदा होवे बाद अंदर रकू होवे, इंज भी हो सकदा है। इस वास्ते मरियम नु हुक्म दित्ता है पहले वजूदी वरके पहले सजदा कर फिर रकू कर। लेकिन शरीयत मुहम्मदी दे अंदर जदों अल्लाह ईमान वालों नु मुखातब करके फरमाते ने या अय्युहल लजीना आमनू कऊ वजूदू, ईमान वाले और रकू करो ते सजदा करो। वअबुदू रब्बकुम अपने अल्लाह की इबादत करो। वफ़अलुल खैरा और चंगे काम करो, खैर दे काम भलाई दे काम करो। फरमाया लअल्लकुम तुफ्लिहून शायद तुसी लोग कामयाब हो जाओ फला पा जाओ। उन गल समझ आएगी कुरान इस तरह समझा जाएगा कल्ला से रुकू ते सजदा करने नाल ही रब दी इबादत पूरी नहीं होएगी। कल्ला रुकू सजदा करने नाल नमाज पढ़ने नाल बंदे दी नजात नहीं होएगी, बल्कि नाल फरमाया वफ़अलुल खैरा जेड़े जेड़े चंगे काम ने नांदर हकूक ले बाद भी मौजूद है, ये अंदर इसके हलाल भी मौजूद है, दे अंदर सिदके मकाल भी मौजूद है। तो जो जो कुरान हदीस अंदर भलाई दियां बातां बयान हुई ने सारे दा सारा कुरान हदीस दा ज़खीरा वफ़अलुल खैर खैर दे अंदर समेट दिता गया है। फरमाया जदो कुरान से चलो यानी नमाज नहीं ते बाकी चीजा दा सवाब मिलेगा ही नहीं। नमा बेनमाज दी कोई भलाई कोई चंगा काम काबले कबूल नहीं। बे नमाज वास्ते उदे हज उदियां ज़कातां उदा जनाब रिफाए आमा दे कम करना उदा जनाब सच्चाई बयान करना इसे तरीके इसके हलाल कमाना ते खाना ते औलाद नूं खिलाना पहनाना यानी ये चीजां नूं कम नहीं आणगियां उदी नजात वास्ते काफी नहीं होणगियां अगर नमाज नहीं पढ़ेगा। नमाज पढ़दा है ते बाकी चीजां उन्हां दे अंदर अल्लाह दी ज़ात नाल शरीक ठहराएगा ते नमाज तां वी कबूल नहीं। रसूलुल्लाह दा तरीका ठुकराएगा ते नमाज तामी कबूल नहीं। हराम कमाएगा ते खाएगा खिलाएगा औलाद नु नमाज तामी कबूल नहीं। सुनो अल्लाह ने फरमाया कि ईमान वाले हो रुकू करो सजदे करो वअबुदू रब्बकुम अपने रब दी इबादत करो। इबादत दे नाल नाल वफ़अलुल खैर फरमाया चंगे काम भलाई दे काम करो। लअल्लकुम तुफ्लिहून शायद तुसी लोग कामयाबी हो जाओ। सूरत हज दी आयत नंबर 77 यानी 77 नंबर आयत अंदर अल्लाह करीम ने इतनी जामे आयत बयान फरमाई है कि पूरे दा पूरा दीन समेट के रख देता है। और फरमाया सूरत अल बकरा दे अंदर 105 नंबर आयत अंदर अल्लाह करीम ने फरमाया है वा इज जअलल बैत मताबतल लिन्नास व अम जदों असी बनाया किन्नू बैत बैतुल्ला मुराद है। जदों असी अपना घर बैतुल्ला बनाई इसे करके दिता है मता बतलिन्नासी व अमना लोगां दे बार बार लौटने दी जगह बार बार आने दी जगह बार बार हाजरियां देने दी जगह बार बार मथाबतल लिन्नास लोगों के
बार बार लौटने की जगह इधर ये माना बनता है। अल्लाह फरमाते ने सा नाल सीन नाल नहीं स्वाद नाल भी नहीं मसाबतल लिन्नास सा सा अली बा ता सा यानी सा नाल फरमाया अल्लाह करीम ने और जदों व इज और जब जअलनल बैता बनाया हमने घर को बैत को बैतुल्ला को मसाबतल लिन्नास व लोगां दे बार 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 हाजरी देने वाली बार बार हाजर होने वाली जगह और अमन वाली जगह अमन दा बायस बनाया है। और नाल फरमाया वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला फरमाया पकड़ो जदों उत्थे जाओ ना जितनी वारी भी जाओ जितनी वारी भी जाओ जितनी वारी काबे दा तवाफ मुकम्मल करो मुकाम इब्राहीम दे कोल करके जिथे जगह मिल जाए जिथे हुण आसानी नाल जगह मिल जाए फतवा दिता है उत्थे दो रकता नमाज पढ़ो वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला मुकाम इब्राहीम वाह वाह अल्लाह दा घर बनाने वाले मेमार रब दा घर तामीर करने वाले बाप बेटा जिथे खड़े होके अल्लाह दे घर दी तामीर फरमा रहे सन मिस्त्री बने गए राजगीरी दा काम कर रहे ने मजदूरियां हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम कर रहे ने बाप बेटा राज बने एक राजगीरी दा काम कर रहा है एक मिस्त्री बनया होया दूसरा मजदूर बनया होया ए नबियां दे काम ने हकीर ना समझिया करो अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे वीर मजदूरी नु मजदूरी करने वाले नु मेणा ना दिया करो बल्कि ओदी कंड ते हाथ फेरो ओदे हाथ चुमो लिबड़े होए फटे होए सख्त किस्म दे होए होए हत्थां नु बोसा दियो ओदी हौसला अफजाई करो चोरी तो डाके तो बदयानती तो बचिया हलाल कमांदा है हलाल काए खाएगा बच्चिया नु खिलाएगा अल्लाह इनू जन्नत च पहुंचाएगा। एक बंदा दौड़िया जा रहा है ये हलाल रोजी रिज़्क़े हलाल मेरा अलग खिताब है शायद किसी नु याद होवे नहीं तो फिर कभी आ जाएगा इंशाअल्लाह बयान अंदर। अल्लाह अकबर अल्लाह दे प्यारे नबी ने एक बंदे नु नौजवान नु वेख्या वो दौड़िया दौड़िया जा रहा है आपने फरमाया अगर इस वास्ते दौड़िया जा रहा है कि रोजी कमावे हलाल रोजी आप अपने बच्चिया नु खिलाए पिलाए ये बंदा इनू जन्नत जरूर मिलेगी। आपने फरमाया जन्नत ही दौड़िया जा रहा है सुभान अल्लाह जी सोनिया है वेग अल्लाह दे पैगंबर इतने अजीम पैगंबर खुलियत वाला दर्जा अल्लाह ने इब्राहीम नु अता फरमाया ज़बीहुल्लाह बनाया ते इस्माइल नु बनाया ए बड़ियां शाना ते अजमता वालियां लड़ियां ज़बीहुल्लाह तो बाद मुहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ ले आए बस सदियां गैप गुजरदा चला गया अल्लाह करीम दे पैगंबर हजरत इब्राहीम इस्माइल अलैहिस्सलातो वस्सलाम बैतुल्लाह दी तमीर कर रहे ने ना अल्लाह नु ओ काम एडा पसंद आया क़यामत तक लोग आंदे रहणगे उत्थे नफल अदा करदे रहणगे हजरत इब्राहीम नु सवाब इस्माइल नु मिलता रहेगा सुभान अल्लाह सुभान बंदे आन नमाज पढ़ने वाले तेनू ही सवाब मिलेगा सवाब दा तेनू ही सवाब मिलेगा।